السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قابل قدر محترم حضرات معزز نوجوان ساتھیو گزشتہ اتوار ترجمہ ہوا تھا ان احادیث کا جس میں یہ بات آئی تھی کہ جب قیامت قریب ہوگی تو امت کا کیا حال ہوگا، امت میں کیا تبدیلیاں آئیں گی یا کیا خرابیاں آئیں گی، اس کے تعلق سے احادیث کا ترجمہ ہوا تھا. آج بھی انشاءاللہ اسی عنوان کے تحت کچھ احادیث آ رہی ہیں. ان احادیث میں بھی یہی بات بتائی جا رہی ہے کہ قیامت قریب آئے گی تو امت کو عجیب و غریب قسم کے حالات کا سامنا کرنا پڑے گا. چنانچہ آج کی پہلی روایت جس کے راوی ہیں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقوم الساعة، قیامت آ نہیں سکتی حتی یکون اسعد الناس بالدنیا لکع ابن لکع، یہاں تک کہ لوگوں میں سب سے عزت والا وہ بن جائے گا جو کمینہ ابن کمینہ ہو. لکع ابن لکع، لکع کا ترجمہ صاف طور پہ لغت کی کتابوں میں لکھا ہے جو طبیعت کے اعتبار سے جس کے اندر کمینہ پن ہو، خباثت بھری ہوئی ہو. ایسے شخص کو جب عزتیں دی جانے لگیں دنیا میں تو سمجھ جاؤ قیامت قریب آنے والی ہے. کیونکہ زمانہ ماضی میں آدمی کو عزت دی جاتی تھی اس کی انسانیت کو دیکھ کر کہ یہ انسانوں کو نفع پہنچاتا ہے، یہ زبان کا اچھا ہے، یہ طبیعت اور اخلاق کا اچھا ہے، یا یہ کہ یہ علم کا اچھا ہے اس اعتبار سے، یا یہ کہ یہ خاندان کا بڑا ہے اس اعتبار سے عزتیں دی جاتی تھیں. لیکن فرما رہے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب قیامت قریب آئے گی تو ایسے کو عزت ملے گی جس کے اندر یہ کوئی اچھائیاں نہیں ہوں گی، بلکہ اس کی فطرت میں بد اخلاقی، بد مزاجی، خباثت سب بھری ہوئی ہوگی. اس کو عزت دی جا رہی ہوگی. کیوں؟ اس کے عہدے کی وجہ سے، اور چونکہ وہ اس کا ایک اس کی ایک پکڑ ہوگی اپنے کمینہ پن کی وجہ سے ایسے خبیث قسم کے لوگوں میں، تو اس کی خباثت سے اور اس کے کمینہ پن سے بچنے کے لیے لوگ خاموش رہیں گے اس کے سامنے، لوگ تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح اس کی عزت کو اپنے لیے بہتر سمجھیں گے، تو اس کے شر سے بچنے کے لیے بھی لوگ اس کی عزت پہ مجبور ہو جائیں گے. تو قیامت کے قریب یہ ماحول بننے والا ہے. اب اس زمانے میں دیکھیے، چونکہ یہ زمانہ قیامت سے دور نہیں ہے، قریب ہے. اب اوپر سے دیکھیے، جتنے بڑے بڑے عہدہ دار ہیں، سارے نہیں، اکثر یا تو قاتل ملیں گے، یا تو زمینوں پہ قبضے کرنے والے ملیں گے، یا تو غریبوں کا خون چوسنے والے ملیں گے، بلکہ اللہ معاف کرے بدکار زانی ملیں گے. اوپر سے لے کے ہم اگر اس کا سروے شروع کریں تو، اور بیٹھے ہوئے ہیں کہاں، بڑے بڑے عہدوں پر، کہ وہ آ جائیں، اچھا خاصا بیچارہ با اخلاق آدمی ان کی عزت کرنے پہ مجبور ہے، وہ آ جائیں کسی کے سامنے تو لوگ جو ہے عزت سے جو ہے ان کے سامنے کھڑے ہونے پہ مجبور ہے. کیوں؟ ان کا عہدہ ہے، ان کی پکڑ ہے. سارے نہیں ہیں، بہت سارے اچھے بھی ہیں اس میدان میں، اچھے تو ہر جگہ رہیں گے انشاءاللہ، لیکن اکثریت اس وقت بڑے بڑے عہدوں پہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، خاص طور سے غیر مسلمین، ان کی حالت ایسی ہے کہ بس اللہ کی پناہ. رشوتیں کھانے والے، لوگوں کو ڈرا دھمکا کر ان کی زمینوں پہ قبضے کرنے والے بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہیں، کمینہ ابن کمینہ، یعنی وہ خود بھی غلیظ ہے اور جن کی اولاد ہے وہ بھی بہت اچھا نہیں تھا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں قیامت کے قریب یہ ہوگا. اسی لیے علماء نے کچھ دعائیں سکھائی ہیں، اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ اے اللہ، زندگی میں ایسا موقع مت آنے دیجئے کہ کسی کمینے کی عزت کرنا پڑے. لہذا اپنی دعاؤں میں یہ شامل رکھیں کہ ہم سے اللہ کسی کی عزت لے تو وہ عزت والا ہو،
वो बेचारा हो उस लायक का, वो जन्नती हो, वो अल्लाह के नेक बंदों में हो, ऐसों के लिए हम बिछ जाएं अल्लाह को बहुत पसंदीदा है। लेकिन जो इंतहाई जहन्नमी है, गलीज है, लोग उसके शर से पनाह मांगते हैं, उसकी इज्जत करें हम जहाँ तक हो सके। हम अपनी दुआओं में मांगें कि अल्लाह ऐसी नौबत ना आने दें। उसके बाद की रिवायत जिसके रावी हैं हज़रत अनस रदी अल्लाह तआला, फरमाते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यअति अलन्नासी ज़मान, के लोगों पर एक ज़माना आएगा, अस्साबिरु फीहिम अला दीनिही, कि उस ज़माने में अपने दीन पर कायम रहना ऐसा ही होगा, कल काबिज अलल जम्र, जैसे आग के अंगारे को अपने हाथ में पकड़ना, कि आग का अंगारा अगर हाथ में लग जाए तो आदमी फौरन दूर हट जाए, लेकिन अपने हाथ में पकड़ के रहना कितना मुश्किल है। इतना मुश्किल होगा दीन पर अमल करना, जैसा कि माहौल बन रहा है कदम कदम पर, ख़ास तौर से वो नौजवान जो अपनी नौजवानी की हिफाजत करना चाह रहे हैं, बाहया बन के रहना चाह रहे हैं, उनके सामने इतने सवालात हैं कि अल्लाह की पनाह, यानी वो दीन पर अगर कायम रहना चाह रहे हैं तो बड़ा मुश्किल कर दिया गया है। निगाहों की हिफाजत, नामहरमों से दूरी, अपनी हया की हिफाजत, ये अगर इन तमाम को लेकर नौजवान चलना चाह रहा है तो बड़ी आजमाइशों से गुजरना पड़ रहा है। और ख़ाली ये नौजवान के लिए नहीं है, और ख़ाली हया के मैदान में नहीं है, हर मैदान में, कस्बे माश में ले लीजिए, कमाई और तिजारत के मैदान में, हर तरफ सूद का जाल बिछा हुआ है। अपने आप को सूद से बचाते हुए निकलना ये बड़ी आजमाइश एक ताजिर के लिए, तो हर मैदान में है ये। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि एक ज़माना ऐसा आएगा कि दीन पर अमल करना ऐसा हो जाएगा जैसे आग का अंगारा अपने हाथ में लेना है। तो लिहाजा ये ज़माना उसी तरफ जा रहा है, बल्कि आ चुका है। तो इसीलिए अगर मुश्किल हो रहा है तो ये न समझें कि न जाने ये कौन सा ज़माना है, नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी पेशिनगोई फरमाई थी। और इस माहौल में दीन पर अमल करना और करने की कोशिश करना ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती की बात है। लिहाजा अल्लाह से दुआ करना कि अल्लाह हमें कायम व दायम रखे, और जहाँ तक हो सके हमारी कोशिश होना चाहिए दीन पर कायम रहने की, ज़माने से मुतासिर ना हों। उसके बाद की रिवायत जिसके रावी हैं हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह तआला, फरमाते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यूशिकुल उमम अन तदाअ अलैकुम, कि जब क़यामत करीब आएगी तो और उम्मतें और कौमें तुम पर टूट पड़ेंगी, कमा तदा अलआकिलतु इला क़सअतिहा, जैसे भूखे दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं, इस तरह उम्मत मुस्लिमा पे दूसरी अकवाम के लोग टूट पड़ेंगे। फ़क़ाल क़ाइलुन, इतने में एक सहाबी ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व मिन क़िल्लतिन नहनु यौमाइज़िन, तो उस दिन क्या हम थोड़े होंगे, सारे लोग हम पर टूट पड़ रहे हैं और हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या हम थोड़े होंगे, तादाद में कम होंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल अंतुम यौमा इज़िन कसीर, बल्कि तुम उस वक्त बहुत ज़्यादा रहोगे, लेकिन फरमाया वलाकिन्नकुम गुसा, लेकिन तुम्हारी मिसाल झाग की तरह होगी, का गुसा इस सईल, जैसे सैलाब में झाग होती है, सैलाब आता है पानी तेज़ी से बह रहा हो, पानी के ऊपर जो बुलबुला होता है उसे झाग कहते हैं, बहुत होता है देखने में लेकिन किसी काम का नहीं होता, वो बुलबुला यूं है और यूं ख़त्म हो गया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी मिसाल वैसी ही होगी, बहुत होगे लेकिन न तुम्हारी आवाज़ में दम, न तुम्हारे इत्तेहाद में दम होगा, इत्तेहाद तो होगा ही नहीं, तो नतीजा ये होगा कि हर कौम तुम्हें निशाना बनाएगी। आज से ही नहीं, आज 20 साल 25 साल पहले से हम देख लें, आज तक पूरी दुनिया में निशाना बनाया गया किस कौम को, उम्मत मुस्लिमा को, चाहे वो सरज़मीन फ़लस्तीन हो, चाहे वो सरज़मीन बर्मा हो, चाहे वो सरज़मीन हिंदुस्तान हो, चाहे वो सरज़मीन चेचेनिया हो, चाहे वो शाम की सरज़मीन हो, यानी एक दो नहीं बल्कि न जाने कितनी ज़मीनें ऐसी निकल जाएंगी, हर हर मुल्क में कोई ना कोई हिस्सा ऐसा निकल जाएगा कि वहाँ जुल्म हो रहा है। किस पर जुल्म हो रहा है? उम्मत मुस्लिमा पर। जुल्म करने वाली ज़ालिम कौमें अलग अलग हैं, लेकिन मज़लूम जो कौम है वो उम्मत मुस्लिमा, टूट पड़े हैं लोग उम्मत मुस्लिमा पर। वजह क्या है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, तुम बहुत होगे लेकिन एक झाग की तरह होगे, तुम्हारी कोई हैसियत नहीं। वला यंज़िअन्नल्लाहु मिन सुदूरी अदुव्विकुमुल महाबा मिनकुम, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारा डर निकाल देगा।
जो एक डर, एक हैबत, एक खौफ होता था मुसलमानों का गैर मुस्लिमीन के दिलों में, अल्लाह वो ख़त्म कर देंगे बिल्कुल, जैसा कि इस ज़माने में है। वरना एक ज़माना था हज़रत खालिद इब्ने वलीद रज़ी अल्लाह तआला अपने साथ सिर्फ 60 आदमियों को लेके गए थे और 60,000 का लश्कर मैदान छोड़ के भाग गया। कहाँ 60 और कहाँ 60,000, यानी कोई मुकाबला ही नहीं है दोनों में तादाद के एतबार से, मगर भागा कौन है 60,000 वाला लश्कर, और 60 आदमी जो गए थे वो सेहत व सलामत वापस आ गए बिल्कुल। इसको कहते हैं डर, हैबत, खौफ, वो चीज़ ख़त्म हो गई। आज मुसलमानों का डर, मुसलमानों का खौफ गैरों के दिलों से निकल गया। वला यक्ज़िफन्न फ़ी क़ुलूबिकुमुल वहन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ मोमिनो, तुम्हारे दिलों में अल्लाह वहन डाल देंगे। قال قائل, फिर एक सहाबी ने सवाल किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वमल वहन, ये वहन क्या चीज़ है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत की कराहियत, मौत का डर। ये दो चीज़ें दिल में आ गईं तो समझो वहन आ गया, यूँ समझो दिल में जंग लग गया। एक दुनिया की मोहब्बत और दूसरी मौत का खौफ, ये दो चीज़ें तुम्हारे अंदर आ जाएंगी, जिसका नतीजा ये होगा कि बजाय तुम दुश्मन को डराते, दुश्मन तुमको डराएंगे और तुम डरोगे दुनिया की मोहब्बत मौत का खौफ आ जाने की वजह से। तो ये बड़ी तवील रिवायत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें साफ तौर पे पेशिन गोई फरमा दी कि क़यामत के करीब उम्मत का ये हाल होगा जो कि इस वक्त हो रहा है कि पूरी दुनिया के अंदर थोड़ी थोड़े दिन पे फ़लस्तीन में जुल्म, मुल्क शाम पे जुल्म होता है और यूँ ही जो है मासूमों का खून बह जाता है। सारे अरब और सारे मुस्लिम हुक्मरान मिल के बैठते हैं, बड़ी हंगामी मीटिंग होती है, नतीजा कुछ भी नहीं, ज़ीरो। उनकी मीटिंग और उनकी सारी बातें हवा में उड़ के रह जाती हैं, जिसे मारना था वो मार देते हैं, नाहक जुल्म कर लेते हैं और अपनी कुर्सियों पे बैठ जाते हैं। वजह क्या है कि इन तमाम हुक्मरानों के दिलों में अपनी कुर्सियों की मोहब्बत है, कुछ भी हो जाए कुर्सी नहीं ले, मेरा सगा भाई मुझे मारना पड़े मार दूंगा, अपने भतीजों को मार दूंगा, अपने खानदान में खून खराबा कर दूंगा, राजी है और यह हो रहा है, लेकिन कुर्सी टस से मस ना हो। तो दुनिया की मोहब्बत और मौत का डर और खौफ, नतीजा यह है 1,000 जो है इजलास होते हैं, मीटिंगें होती हैं, लेकिन एक हल आज तक नहीं निकला, बल्कि मामला और उलझता ही चला जा रहा है। और एक वक्त था मीटिंग की क्या जरूरत, जलसे की क्या जरूरत, इजलास की, खाली दो लाइन का खत जाता था और ऐवान हिल जाता था, पूरे ऐवानों में जलजला आ जाता था, खाली खलीफा दो लाइन का खत लिख के भेज देता था, एक वो हैबत थी। और आज एक ये बेवकाती है, वजह क्या है कि उस वक्त के हुक्मरानों को ना ओहदे से मोहब्बत थी, ना कुर्सी से, और मौत से तो वो मोहब्बत किया करते थे। आज मामला बिल्कुल बरअक्स हो गया। आज की आखिरी रिवायत जिसके रावी हैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुमा, फरमाते हैं, मा ज़हरल गुलूल फ़ी क़ौमिन इल्ला अल्क़ल्लाहु फ़ी क़ुलूबिहिम अर्रुअब, जब भी किसी कौम के दिलों में ख़यानत आती है अमानतदारी के ख़िलाफ़, ख़यानत करते हैं वो लोग लोगों के हुकूक़ में, अमवाल में, पैसों में, अल्लाह उनके दिलों में दुश्मनों का डर डाल देते हैं, ये अल्लाह का अज़ाब है। दूसरी चीज़, वला फशस ज़िना फ़ी क़ौमिन इल्ला कसूरा फ़ीहिमुल मौत, जब किसी कौम में ज़िना और बेहयाई खूब फैलती है तो अल्लाह का अज़ाब आता है कसरत मौत की शक्ल में, खूब मौत होती है उस कौम में। चुनांचे जिस शहर में हम बैठे हैं, इस शहर में एक चीज़ को लेकर बड़े फ़िक्रमंद हैं बड़े बड़े डॉक्टर अतिब्बा, कि हार्ट अटैक बहुत ज़्यादा हो रहा है, चलते फिरते आदमी की मौत, खुशी के मौके पे आदमी बैठा और यूं गिर गया, और भी बहुत सारे मौाक़े पे इतनी कसरत है हार्ट अटैक की इस शहर के अंदर। अब वो डॉक्टर हैं वो अपने हिसाब से बता रहे हैं कि खुराक सही कर लें, सुबह शाम का जो तरतीब बना लें चलने की, पैदल चलने की, वगैरह वगैरह, वो अपनी जगह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं जब बेहयाई आएगी कौम में, अमवात की कसरत होगी। तो लिहाजा बाहया माहौल बनाएं ताकि ज़िंदगी में भी बरकत मिले। आगे फरमाया, वला नकस कौमुल मिकियाल वल मीज़ान इल्ला कुतिया अनहुमुर रिज़्क, कि जब कोई कौम नाप तौल में कमी करने लगती है अल्लाह रिज़्क को बंद कर देते हैं। इतनी बड़ी बड़ी दुकानें, इतनी बड़ी बड़ी लाइटिंग, इतना बड़ा बड़ा सरमाया दुकानों में रखा हुआ है, खाली पूछ लें कैसा है भाई कारोबार, नाम का नहीं है कारोबार, कुछ भी नहीं है, बस खाली देखने को है। वजह क्या है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाप तौल में कमी, नाप तौल में एक तो ये तराजू में कमी बेची, और ऐसी चीज़ें जो तराजू में नहीं बेची जाती है, पीस से बेची जाती है आदत करके, तो उसमें झूठी तारीफ, झूठी कस्में, ये ऐसा है और वैसा है, उसमें जो ऐब है छुपा दिए, धोखा दे के बेच दिए, ये सब इसी के अंदर आता है नाप तौल में कमी। तो जब नाप तौल में कमी होती है, इंसाफ के साथ तिजारत नहीं होती, रिस्क का दरवाज़ा बंद कर दिया जाता है।
आगे फरमाया वला हकम कौमुन बिगैर हक्किन इल्ला फशाफीहिम दम, कि जब गलत फैसले होते हैं कौमों के अंदर अदालतों में कचहरियों में तो उस कौम में कत्ल व गारत गिरी खूब बढ़ती है। आज के ज़माने में जितना कत्ल होता है मामूली मामूली बातों पर, बस अल्लाह की पनाह। वजूहात में से एक बड़ी वजह यह है कि अदालतों में फैसले सही नहीं हो रहे हैं, वकील रिश्वत खोर, जज रिश्वत खोर, ये सब रिश्वतों पे फैसले कर रहे हैं। नतीजा ये है कि आदमी क्यों जाएगा अदालत में और क्यों वक्त और पैसे ज़ाय करेगा, बाहर ही वो फैसला कर लेता है जिससे उसकी दुश्मनी होती है, उसका कत्ल करके किस्सा ख़त्म, क्योंकि अंदर जाने के बाद भी फैसला मिलने वाला नहीं है, तो लिहाजा वो बाहर ही कत्ल व गारतगिरी करते हैं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब गलत फैसले होने लगते हैं अदालतों से तो फिर अदालतों के बाहर कत्ल व गारतगिरी का बाज़ार गर्म होता है। आगे फरमाया वला खतर कौमुम बिल अहद, कि जब कोई कौम अहद तोड़ती है, गद्दारियाँ करती हैं आपस में, इल्ला सुल्लिता अलैहिमुल अदुव, तो उनके दुश्मनों को उन पर मुसल्लत कर दिया जाता है, उनके हुक्मरान उनके दुश्मन होते हैं, क्योंकि ये लोग एक दूसरे के खिलाफ गद्दारी करते थे, बेवफाई करते थे, तो अल्लाह ने एक बड़े बेवफा दुश्मन को उन पर मुसल्लत कर दिया। तो ये चंद गुनाह हैं जिनकी चंद सजाएं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाई कि अगर आदमी में खयानत है तो उसके दिल में दुश्मन का डर अल्लाह डाल देते हैं। इसी तरह कौम में बेहयाई और जिना फैलता है तो अल्लाह उस कौम में कसरत से मौत और अमवात डाल देते हैं। इसी तरह फरमाया जब कोई कौम नाप तौल में कमी करती है, गलत तिजारत करती है, अल्लाह रिस्क का दरवाज़ा बंद कर देते हैं। फिर फरमाया कि जब गलत फैसले होते हैं कौमों के अंदर तो कत्ल व गारत गिरी का बाजार गर्म होता है। फिर आखिर में फरमाया जब कौम में गद्दारी और बेवफाई फैल जाती है तो अल्लाह दुश्मनों को उन पर मुसल्लत फरमाते हैं। ये सारी वो निशानियाँ हैं जो इस ज़माने में हम अपनी आँखों से देख सकते हैं। आखिर में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को इन गुनाहों से और इन बुराइयों से बचे रहने की तौफीक अता फरमाए, क़यामत की निशानियों में से कोई निशानी बनने से हम सब की हिफाजत फरमाए, हर तरह के शुरूर और फितन से हम सब की हिफाजत फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।